दोस्तों वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे आप सब दोस्तों, आ चुके हैं शिमला में। देखो ये हमारी टॉय ट्रेन खड़ी है अभी भी। हम अभी बैठते हैं अपनी टॉय ट्रेन में और चलते हैं ट्रेन के अंदर और हम आपको दिखाएंगे। I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. तब भी सो रहा है यहाँ पर, चाचा भी सो रहे हैं, मौसी सो रही है, इंद्र सो रही है, मेरा भाई और मैं भी जग रहा हूँ यहाँ पर। Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, got देखिए देखने को ये भी बर्फ देखो। अभी और भी दिखाएंगे, बहुत सारी बर्फ दिखाएंगे अपना। ये देखो बर्फ, तो भाई ऐसा लग रहा है फ्रिज में से निकाल दिया बर्फ। चाय पियेंगे। पहुंच चुका है सालोगाड़ा स्टेशन है ये दोस्तों। गंदा घाट आ चुका है स्टेशन और ये लोग यहाँ पे अमान क्या कर रहे हैं। ओ तुम्हारी भाषा को नमन, कैसे हो तुम लोग? वही से बढ़िया। वो तो ऊपर खोलेंगे, नहीं खोले। अच्छा ठीक है, टिकट भी दूंगी। दोस्तों ये हमारी ट्रेन है, ये मैं हूँ, मेरी ट्रेन है। इसके अंदर से क्यों नहीं बनाता तू? अगस्त को तू बाहर आएगी क्यों? अंदर बैठे है। ये कंडा घाटी स्टेशन में घूम रहे हैं, देखो बहुत ही मजा आ रहा है यहाँ पर, बहुत ज्यादा। इंजन भी आ गई और इसके साथ आजा आजा आजा, इंजन आ गई बेटे। दोस्तों हम भी घूम रहे हैं यहाँ पे, हमें बहुत मजा आ रहा है। दोस्तों पहुंच चुके हैं केतली घाट। दोस्तों क्या नजारा है। हम लोग क्या सोगी में क्या हम
ऊपर तो भाई क्या हमें जाना पड़ेगा। दोस्तों ये है तारादेवी स्टेशन, यहाँ पे आ चुके हैं। आइए देखो अंदर बैठे सबके साथ अभी तक सब उठ चुके हैं वापिस से। इंकल जो बंदी बैठी यहाँ पर, तो वहाँ बैठे वहाँ कहाँ जा रहे हो? ऐसे तुम बोलता रुकेगी नहीं कि स्टेशन में रुकती है वो। पहली बार बर्फ देखी है, देखो ये देखो। ओए! ये देखो दोस्तों, बर्फ आ गई, बर्फ इंजन बर्फ देख। फिर तो देखो बर्फ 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 धूप पड़ रही है वहाँ बेटे। समझ ही आ गए दोस्तों हम। देखो वो नहीं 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 वो लग जाएगी शिमला। यहाँ पर ये देखो शिमला पहुंच गए हम लोग। ये हम लोग शिमला पहुंच चुके हैं दोस्तों। हमें बहुत कम बर्फ देखने मिल रही है। बर्फ पड़ रही है, बर्फ पड़ रही है, मम्मी को बर्फ पड़ रही है। क्या शिमला का स्टेशन है ये मोसी आ गई भाई, इसमें भी आ गया। कैंडी तो दूसरा कैंडी घूम रहा है पार्क यहाँ पे शिमला में भी। कैंडी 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 के अंदर दोपहर के 11:30 बज चुके हैं। ये हमारी टॉय ट्रेन है, यहाँ पे खाली हो चुकी है। ये ले हम भी उतर चुके हैं और यहाँ का व्यू देखो। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको अगले ब्लॉग में। और बेल आइकन भी जरूर करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आगे से बंदर आ रहा है।